मिलन भाई एक बात बताऊं, जितनी मेहनत से हम लोग वीडियो बनाते हैं ना, काम करते हैं, अगर हमें कोई अगर एक लाइक भी दे देता है ना तो बड़ी खुशी होती है मन से। अगर करे तो बंदे, मगर करते नहीं। और फॉलो कर दे तो क्या कह रहे, नजारे आ जाते हैं। अगर कर दे तो दिल खुश हो जाता है भाई कि हमारी मेहनत रंग ले आई। जितनी हम मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, काम भी करना, मेहनत भी करनी, वीडियो भी बनानी। अब रात का देखो कितना टाइम हो रहा होगा, है जनता सो रही हो।